किसी इंसान के फेक फिंगर से मोबाइल अनलॉक कैसे हो सकता है? ये बंदा यूट्यूब पर एक वीडियो देखता है जिसमें एक लड़की अपने पति के फिंगर पर लिपस्टिक लगाकर इसके मोबाइल को बड़ी आसानी से अनलॉक कर देती है। लेकिन इस बंदे को वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता, तो ये भी इसे ट्राई करने की सोचता है। सबसे पहले ये अपने पापा के फिंगर पर लिपस्टिक लगा लेता है और इसके फिंगर को कागज पर छाप लेता है और अपने पापा के हाथ में एक केला पकड़ाकर मोबाइल ले लेता है और फिर इसको अपने रियल फिंगर से अनलॉक करता है। लेकिन मोबाइल अनलॉक नहीं होता। अब ये फेक फिंगर से मोबाइल अनलॉक करेगा। लेकिन आगे देखने से पहले आप लोग पानी और शराब में से किसे पीना पसंद करते हैं? पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। साथ ही कमेंट में आई लव पानी जरूर लिखना। याद रहे ये काम वही करेगा जो पानी पीता, कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूर रहे। दोस्तों, जब ये बंदा इस फेक फिंगर से मोबाइल अनलॉक करता तो मोबाइल अनलॉक हो जाता है।